असलामुअलैकुम दोस्तों, अपना पाकिस्तान यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। अज दोस्तों वास्ते जी लैके आए जी मैसी फरगूसन 260 जी मॉडल 2017, टोटल जेनवन शानदार कंडीशन जी, फॉर सेल वास्ते दस्तयाब है। अगर किसी दोस्त ने ट्रैक्टर खरीदना हो, ऐसे ट्रैक्टर के मालक का राबता नंबर वीडियो डिस्क्रिप्शन मैं लिख दाँगा, उतों वेख के तो इस ट्रैक्टर के मालक नाल राबता करके तो ट्रैक्टर को परचेज कर सकते हो तुसीं, ते इसदी डिटेल भी मालक को लै सकते हो। बाकी जितनी कि डिटेल इस ट्रैक्टर की मेरे को मैं तुहाडे नाल शेयर कर देना, उहदे मुताबिक तुसीं इस ट्रैक्टर के मालक नाल राबता कर सकते हो। ट्रैक्टर का 2017 मॉडल है जी, तो टोटल जेनवन ट्रैक्टर है जी। तो बाकी ट्रैक्टर की चेसी तकरीबन 13 ने चेसी का रंग आ, पूरा अपना इंजन जिहड़ा जेनवन आ, बैक साइड तो ये हर चीज़ जेनवन आ, बिल्कुल हांडा नक्का साफ है। यह तुसीं मरगाटां का रंग वेख सकते हो, जेनवन आ, बिल्कुल बॉडी जेनवन है जी। टायर अगले बिल्कुल न्यू पवाए जी, ये न्यू टायर 14 ने अगले टायर है। तो यह तुसीं टायरां की कंडीशन वेख सकते हो। तो बिल्कुल अपनी हालत में ट्रैक्टर है जी, नवा ट्रैक्टर आ। तो जिहड़े पिछले टायर आ वो तकरीबन 12 ने तो 13 ने पिछले टायर और अच्छे टायर है जी। तो अगले टायर बिल्कुल नवे हैं। तो बाकी तुसीं तस्वीरां भी वेख सकते हो जी, यह टायरां दी पिछलियां दी कंडीशन वेख लो जी, तकरीबन 12 ने टायर है ये जी। तो कंडीशन वाइज लुक वाइज सोहना ट्रैक्टर है, जेनवन इंजन विच है जी। तो नंबर प्लेट है तुसीं वेख सकते हो, कंप्यूटराइज नंबर प्लेट लगी, 17 का ही नंबर लगा है, इनू लाहौर का नंबर लगा, लाहौर सिटी च अवेलेबल है, उत्थे ही तुहानूं वेखना पैना जी। जंगला लगा आ, सोहना ट्रैक्टर है, लुक वाइज सोहना ट्रैक्टर है जी। रिम शिम अपनी हालत में है ट्रैक्टर दे। तो डिमांड की यदि गल कर लीए तो 8.5 लाख रुपया मौके पर मालक डिमांड कर रहा, तो मौके पर कमी पेची हो सकती है। तो गुजारिश है मेरे चैनल में लाइक सबसक्राइब शेयर जरूर कर दिओ। अगली वीडियो तक इजाज़त दे दिओ।